जम्मू कश्मीर का स्टेटहुड जो है लगातार सुर्खियों में है और लगातार जो है अखबारों की जीनत अब बनते जा रहा है। जी हाँ नाज़रीन किराम, आप दौलत न्यूज देख रहे शाहिद हसन के साथ। स्टेटहुड को लेकर जो है लगातार हम आप तक अपडेट्स पहुंचाते रहे मगर आपको बता दें, अब जो है रिपोर्ट्स के मुताबिक ये बताया जा रहा है कि आने वाला पार्लियामेंट का जो मूनसून सेशन होगा उसमें जो है जम्मू कश्मीर के स्टेटहुड को लेकर जो है एक बिल को पास किया जाएगा। ये माने रिपोर्ट्स का ये मानना है, क्योंकि हमने देखा कि सुबह से ही जो है सोशल मीडिया पर ये खबरें गश कर रही है कि जम्मू कश्मीर के स्टेटहुड को लेकर जो है अब आने वाले अपकमिंग पार्लियामेंट सेशन जो है, जो मूनसून सेशन पार्लियामेंट का है, उसमें जो है कहीं ना कहीं जो है बिल को पास किया जाएगा जम्मू कश्मीर के स्टेटहुड को लेकर। नाज़रीन किराम, जैसे हम जानते हैं कि पिछले कई दिनों से जो है लगातार स्टेटहुड का मामला जो है सुर्खियां बटोर रहा है, क्योंकि हमने देखा नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि अगर हमें सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खटखटाने पड़े सुप्रीम कोर्ट स्टेटहुड के लिए तो वो भी हम खटखटाने के लिए तैयार है। उसके बाद जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो नायब सदर है और इस वक्त यूटी के चीफ मिनिस्टर है उमर अब्दुल्ला, उनका भी ये मानना है कि अगर स्टेटहुड के लिए उनको अपनी असेंबली को डिसॉल्व करना पड़ेगा तो वो तैयार है। और यहाँ पे जो है लगातार हम देख रहे हैं कि डिप्टी सीएम हो, सतीश शर्मा हो, सकीना इत्तू हो, जावेद रैना हो, जावेद डार हो, वो कहीं ना कहीं जो है लगातार ये कह रहा है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की कोशिश चल रही है कि स्टेटहुड को जो है रेस्टोर कराया जाए। मगर आपको बता दें इस वक्त की सबसे बड़ी खबर अब जो जराए के हवाले से निकल कर आ रही है, आने वाले मूनसून के पार्लियामेंट सेशन में जो है जम्मू कश्मीर के हवाले से जो है एक बिल पास की जाएगी, जिस बिल में यह जोर दिया जाएगा कि जम्मू कश्मीर को जो है स्टेटहुड वापस दिया जाए। मगर उससे पहले आपको बता दूं कि जब जम्मू कश्मीर के अंदर जो है लोकसभा के चुनाव हुए, लोकसभा के चुनावों में जो है जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस या जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करें या कांग्रेस की बात करें तो कहीं ना कहीं जो है इंडियन ब्लॉक का वो हिस्सा थे और इंडियन ब्लॉक के तर्ज पे ही जो है यहां पे लोकसभा का चुनाव लड़ा गया। यानी कश्मीर घाटी से जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपने 3 उम्मीदवारों को खड़ा किया और जम्मू से जो है वहां से कांग्रेस ने अपने उम्मीदवारों को खड़ा किया। और कुल मिलाकर हमने ये देखा कि कश्मीर से जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस ने 2 सीटों पर लोकसभा के चुनावों में जो है पत्ता खोलने में कामयाब हुए और हमने देखा कि अवामी इत्तेहाद पार्टी जो है जिसके सरबरा इंजीनियर रशीद है, उन्होंने नॉर्थ कश्मीर से जो है अपनी सीट जीत ली। मगर आपको बता दें, आपको याद होगा कि जब लोकसभा का चुनाव लड़ा गया तो इंडियन ब्लॉक का हिस्सा नेशनल कॉन्फ्रेंस भी था और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जो है जम्मू के अंदर अपने कैंडिडेट्स को खड़ा नहीं किया और उसी तरह कांग्रेस ने जो है कश्मीर घाटी के अंदर अपने कैंडिडेट्स को खड़ा नहीं किया। यानी साफ तौर पे ये अब जो है जो रिपोर्ट्स है जो सोशल मीडिया पे खबरें गश कर रही है कि जम्मू कश्मीर के स्टेटहुड को लेकर बिल पास की जाएगी तो कहीं ना कहीं इंडियन ब्लॉक जो है उसी के जानिब से जो है ये बिल पास हो सकती है और शायद वही जो है लॉट ऑफ इंटरेस्ट इसमें दिखा रहे हैं। मगर आपको बता दें कि जब से स्टेटहुड का मामला जो है लगातार सुर्खियों में है, जब से यहाँ पे डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने जो है ये कहा कि अगर हमें स्टेटहुड के लिए अब सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे भी खटखटाने पड़ेंगे तो हम सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए भी तैयार है। और उसके बाद उनके फर्जन और जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के जो वाइस प्रेसिडेंट है उस वक्त जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला जी है, उन्होंने कल गुलमर्ग के अंदर कहा कि मैंने एक अखबार में ये खबर पढ़ी कि अगर स्टेटहुड को बहाल किया जाएगा तो फिर जो है नए से यहाँ पे चुनाव होंगे। उन्होंने कहा कि मेरे एमएलए इससे नहीं डरते, हम इससे नहीं डरते हैं, ना मेरे एमएलए ना मैं इससे डरता हूं। अगर स्टेटहुड को बहाल किया जाएगा तो दूसरे दिन ही जो है मैं असेंबली को डिसॉल्व करूंगा। और अब ये खबर निकल कर आ रहे हैं कि आने वाले मूनसून जो आने वाला पार्लियामेंट का मूनसून सेशन है उसमें बिल पास की जाएगी। यानी जम्मू कश्मीर का स्टेटहुड जो है लगातार सुर्खियां बटोर रहा है जब से डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का एक बयान आया, जिस बयान में उन्होंने साफ तौर पे कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट भी जाना पड़े तो कोई बात नहीं, स्टेटहुड के लिए सुप्रीम कोर्ट भी जाए। मजीद क्या निकल कर आएगा वो भी आप तक पहुंचाएंगे। देखते रहे दौलत न्यूज, शाहिद हसन के साथ, श्रीनगर कश्मीर से।